Now it's time for the computer. Op standard first. Are you ready for the theory and lab time? So open your chapter number 5. And now our next topic is to create a drawing. In our last video we have learned about the different areas of MS Paint. Now our new topic is creating a new drawing. How we have to create our drawing? Now that we know so much about the MS Paint window, अब हमें पता चल गया है MS Paint window में shapes कहाँ होते हैं, colors कहाँ होते हैं, okay? Let's make a simple drawing of a home. अब हम क्या करेंगे? MS Paint का एक simple drawing करेंगे. First, open MS Paint. As our practical video of our lab video, you have to open MS Paint. First, you have to watch full video of our computer. Then after, you have to draw. Number second, click the arrow below the shape icon. In your MS Paint, you have so many shapes given on your screen. So you have to choose shape icon. And from the shape icon, you have to choose rectangle tool. This is rectangle tool, so you have to click on rectangle tool with the help of mouse. Okay kids, then after number 4 is click in the middle of drawing area. Click in the middle of the drawing area. How you are clicking? With the help of mouse. You have to click left side. And without lifting the left click of the mouse, drag it diagonally down to the right. आपको क्या करना है? एक बार माउस का लेफ्ट क्लिक प्रेस करने के बाद आपको उसको ड्रैग करना है. ओके किड्स, उसको लिफ्टिंग नहीं कर लेना, यानी कि उसको छोड़ना नहीं है, उसको प्रेस करना है और फिर खींचना है. जितना बड़ा शेप आपको बनाना है, आपको उतना माउस का जो लेफ्ट क्लिक है उसको ड्रैग करवाना है. और जितना बड़ा शेप बन जाए उसके बाद आपको माउस का बटन छोड़ देना है. यू हैव टू रिलीज द माउस बटन. नाउ लेट्स ड्रॉ अ रूफ ऑफ द होम. अब क्या करेंगे हम? उसके ऊपर एक रूफ बनाएंगे, मीन्स एक ट्राइंगल रखेंगे. अगेन क्लिक द एरो बिलो द शेप आइकन. देन आफ्टर यू हैव टू क्लिक ऑन ट्राइंगल टूल. नाउ कम ऑन द नेक्स्ट पेज. You have to choose triangle tool, and triangle tool is look like this triangle. So you have to click on triangle tool and you have to make your drawing as we have drew in the picture. Okay, first we have to click rectangle tool and you have to make rectangle, and then after you have to choose triangle and you have to put triangle on it. Now you are in first standard, so you don't have practice about MS Paint. तो आपसे कोई भी शेप बड़ा या छोटा हो जाए या इधर उधर हो जाए तो आपको टेंशन नहीं लेना है. आपको प्रैक्टिस करनी है घर पर, ओके? आपको माउस की प्रैक्टिस करने के लिए MS Paint प्रोग्राम दिया गया है ताकि आप माउस से क्लिक कर सको, माउस को ड्रैग एंड ड्रॉप करना सीख सको, ओके? सो यू हैव टू मेक लाइक दिस होम. First, you have to choose rectangle, and then after you have to choose a triangle on it. Okay, kids? Now it's time for the lab. Are you ready for the lab time? Okay, kids. Hello, kids. Welcome to the computer class. Op standard first. Are you ready for the practical time? Yes, now it's a lab time. So you can see the screen of our desktop. Now what is desktop? Whenever you are starting your computer, the first screen you can see, that we called desktop. Now where is start button? आपको start button ढूंढना है. For what? उससे हम क्या करेंगे? With the help of start button, we can find MS Paint program. And MS Paint program is used for drawing shapes and color the shape. So, are you ready and excited for our drawing? Okay, so here in the bottom bar, means task bar, you can see a start button is given to you. With the help of mouse, you have to click on it. Slowly, slowly, you have to drag first and then after you have to click on it. Okay, आपको जो नीचे वाली bottom bar पर
लेफ्ट साइड पर जो राउंड कलर वाला स्टार्ट बटन दिखाई देता है उसको आपको क्लिक करना है विद द हेल्प ऑफ माउस, और उसमें से आपको क्या ढूंढना है, पेंट प्रोग्राम। ओके, सो यू कैन सी वेर इज पेंट प्रोग्राम। आप देख सकते हो यहाँ पर पेंट लिखा है और साथ में एक कलरिंग पैलेट एंड ब्रश भी ड्रॉ किया हुआ है, आइकन है ना। सो वी हैव टू क्लिक ऑन पेंट। ओके, एंड देन आफ्टर यू कैन सी अवर MS पेंट स्क्रीन इज ओपन। सो दिस इज द वे हाउ यू हैव टू ओपन योर MS पेंट। फर्स्ट क्लिक ऑन स्टार्ट बटन, देन आफ्टर यू हैव टू फाइंड आउट MS पेंट प्रोग्राम, एंड देन आफ्टर यू हैव टू क्लिक ऑन इट, और आपको यहाँ पर MS पेंट प्रोग्राम की स्क्रीन दिखाई देगी। नाउ यू कैन सी वाइट एरिया इज गिवन टू यू। आपको वाइट एरिया दिखाई दे रहा है ना, वाइट ब्लैंक स्पेस, उसको हम बोलेंगे ड्राइंग एरिया, जिसमें हम बहुत सारे शेप्स ड्रॉ कर सकते हैं। ओके, एंड वी आर कलर ऑल्सो, उसको शेप को हम कलर भी कर सकते हैं। सो आर यू रेडी फॉर दैट? सो लेट्स स्टार्ट अवर ड्राइंग। फर्स्ट इन योर टेक्स्ट बुक एज पर द पेज नंबर 46 वी हैव टू क्रिएट अ ड्राइंग, बट फर्स्ट यू हैव टू सिलेक्ट अ शेप। इन द शेप बॉक्स यू कैन सी सो मेनी शेप्स इज गिवन टू यू, लाइन टूल, कर्व टूल, सर्कल टूल, रेक्टेंगल टूल, ओके, राउंडेड रेक्टेंगल टूल, पॉलीगॉन टूल, ट्राइंगल, देन आफ्टर राइट ट्राइंगल, डायमंड शेप, देन आफ्टर पेंटागॉन, देन आफ्टर हेक्सागॉन, एंड राइट एरो, लेफ्ट एरो, अप एरो, डाउन एरो, एंड सो मैनी स्टार्स एंड क्लाउड्स गिवन टू यू। सो फर्स्ट वी हैव टू क्लिक ऑन रेक्टेंगल टूल विद द हेल्प ऑफ माउस। आपको क्या करना है, जस्ट वन टाइम लेफ्ट क्लिक करना है, और आपका जो माउस एरो है वो ऐसे स्क्वायर जो आपको दिखाई दे रहा है प्लस साइन में ऐसे चेंज हो जाएगा। योर माउस एरो हैज़ बीन चेंज इन द प्लस साइन। सो आर यू रेडी टू ड्रॉ द रेक्टेंगल टूल? ओके किड्स, नाउ व्हाट यू हैव टू डू, आपको माउस का जो लेफ्ट क्लिक है उसको प्रेस करके माउस का जो है बटन उसको खींचना है। ओके, यू हैव टू ड्रैग एंड ड्रॉप योर लेफ्ट क्लिक। ओके, एंड यू डोंट हैव टू रिलीज, आपको वो छोड़ना नहीं है, आपको जितना बड़ा शेप करना है आपको माउस का लेफ्ट क्लिक प्रेस करते उतना खींचना है। ओके, और जितना बड़ा आपको शेप चाहिए उतना शेप करने के बाद आपको माउस का बटन छोड़ देना है। यू हैव टू रिलीज योर माउस बटन। ओके, फर्स्ट यू हैव टू क्लिक इन द मिडल ऑफ द ड्राइंग एरिया विदाउट लिफ्टिंग द लेफ्ट क्लिक ऑफ द माउस। यू हैव टू ड्रैग योर माउस डायगोनली डाउन टू द राइट। ओके किड्स, नाउ यू हैव टू रिलीज योर माउस बटन। नाउ यू कैन सी दैट अ रेक्टेंगल एंड स्क्वायर इज गिवन टू यू, एंड यू कैन लुक एट ऑन द स्क्रीन, यस और नो? यस, वी कैन सी। नाउ व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू ड्रॉ स्टार्स, ट्राइंगल, वॉट एवर यू हैव टू ड्रॉ, यू कैन टेक इट फ्रॉम द शेप बॉक्स। सपोज आई एम टेकिंग द ट्राइंगल, सो यू हैव टू टेक ट्राइंगल एंड यू हैव टू डू अगेन लाइक दिस। आपको क्या करना है, यू हैव टू क्लिक मिडल ऑफ द ड्राइंग एरिया, वॉट एवर यू वॉन्ट, इन विच ऑफ द एरिया यू वॉन्ट, देन आफ्टर यू हैव टू ड्रैग दिस माउस विदाउट लिफ्टिंग द लेफ्ट क्लिक एंड ड्रैग इट डायगोनली डाउन, ओके, टू द राइट साइड। अंडरस्टैंड दिस वन? ओके, दिस इज द वे हाउ यू आर यूजिंग योर माउस एंड हाउ यू आर क्रिएटिंग योर शेप्स, योर ड्रॉइंग एंड योर फिगर्स। सो दिस इज द वे हाउ यू हैव टू डू, अगेन वन टाइम अगेन वी आर डूइंग। ओके, सो फर्स्ट वी आर क्लिकिंग न्यू ब्लैंक स्पेस फ्रॉम द ऑफिस बटन। फर्स्ट यू हैव टू क्लिक ऑन ऑफिस बटन, देन आफ्टर यू हैव टू क्लिक ऑन न्यू पेज, एंड हियर यू हैव टू सिलेक्ट बिटवीन द ऑप्शन डू नॉट सेव, अगेन वी आर ट्राइंग। ओके, फर्स्ट आई एम टेकिंग द रेक्टेंगल टूल। ओके किड्स, फर्स्ट यू हैव टू मेक अ रेक्टेंगल टूल हियर लाइक दिस विदाउट लिफ्टिंग द लेफ्ट क्लिक ऑफ द माउस, यू हैव टू ड्रैग इट डायगोनली डाउन राइट साइड। ओके, देन आफ्टर यू हैव टू क्लिक ऑन ट्राइंगल टूल एंड यू हैव टू मेक लाइक दिस,
ओके। दिस इज द वे हाउ यू आर मेकिंग योर ड्राइंग। सो ऑन द टेक्स्ट बुक पेज नंबर 47 एज पर द पिक्चर वी आर ड्राइंग दिस फिगर। ओके किड्स, डू यू नो हाउ यू हैव टू ड्रॉ? इफ यू वॉन्ट टू पुट स्टार इन द ड्रॉइंग एरिया, सो यू हैव टू क्लिक ऑन स्टार एंड यू हैव टू ड्रैग। ओके, विद द हेल्प ऑफ माउस यू हैव टू ड्रैग इट विदाउट लिफ्टिंग द लेफ्ट क्लिक। आपको क्या करना है, आपको माउस का बटन प्रेस करके माउस को ड्रैग करना है, और जितना बड़ा आपको स्टार चाहिए उतना बड़ा आपको स्टार बनाना है, और फिर माउस का बटन छोड़ देना है। यू हैव टू रिलीज योर माउस बटन। अंडरस्टैंड, यस और नो? ओके, सेम लाइक दिस यू हैव टू मेक योर ड्रॉइंग। So in this video we have to learn about how you are drawing your shapes with the help of mouse. In our next video we are learning about to save a document. आपने कोई भी drawing किया होगा उसको हम save कैसे करेंगे वो हमें learn करना है। And the other next point is how you have to open existing drawing, यानी कि already आपने जो drawing बनाया है उसको open करना है तो वो हम कैसे करेंगे। So that we will see in our next video. So wait and watch for the next video. It's time to say bye bye all of you.